ये देखो, अरे ये देखो जेसीबी का बकेट मिल गया। और ये देखो चक्का। ओ नो, ये क्या हो गया? जेसीबी पूरा टूटा हुआ है, इसको तो ठीक करना पड़ेगा। ये देखो यहाँ पर बकेट है और इन चक्कों को क्या करें, 1 2 3 पुम। ये देखो हो गया है पूरा। अब चलो इससे खुदाई करेंगे। यहाँ पर कुछ मिल सकता है। ये देखो, अरे ये देखो, वाह ये देखो क्या मिल रहा है। अरे बाप रे, इतना सारा व्हील क्या होगा? ओहो डंपर ट्रक, अरे जेसीबी का साथी है ये। बाहर निकाल दे एमसीबी का। ये देखो दोनों मिल गया। अरे ओ नो, ये क्या हो रहा है? अरे नो नो नो, इसको तो बचाना पड़ेगा। ये तो काव लग रहा है। जाओ काव, यहाँ से जाओ, घास खाने जाओ। ओ यहाँ पर घास मिल गया। खाओ खाओ, यहाँ से घास खा लो, अच्छे से खाओ, ठीक है। ये नो, अरे रुको, यहाँ पर घास में रुको। ओ ही ये क्या? अरे बाप रे, पुलिस। अरे मिट्टी के अंदर से निकाल रहा है। अरे तो हेलीकॉप्टर है, वाह उड़ान भरते हैं, चलो। ये देखो कितना तेजी से घूम रहा है। यहाँ पर लैंडिंग कर लेते हैं। ओहो ये क्या? यहाँ पर ओ नो, क्रैश हो गया। ओ बिट्टू और सिट्टू, अरे डोरेमोन किसका है ये, बिट्टू का या सिट्टू का? और इसके सामने क्या? ओहो डूलोक वाला एलिफेंट। बजाओ बजाओ, तुम भी बजाओ, दोनों मिलके बजाओ, बहुत अच्छा बजाते हो। ओहो ओ नो, ये क्या तुम्हारे पास? येलो कलर में मोटू का सीएनजी मिट्टी के अंदर गया। बाहर निकाल के यहाँ पर रखो। और ये क्या? अरे ओहो परफेक्ट बस, इसको भी बाहर निकालो। वाह कितना अमेजिंग है ना। सब्सक्राइब करो आप लोग। और ये क्या? ओहो ट्रैक्टर मिल गया। अरे इतना बड़ा रैंप, ओहो पानी भी है। चलो छोड़ते हैं, 1 2 3। ये देखो, ओहो चलो सबसे पहले ट्रैक्टर को यहाँ से हटाते हैं। और ये देखो इतना सारा, अरे नो, इनको तो सबको उठाना पड़ेगा क्लीन करके। ये देखो पहले तो एक कार मिला, टी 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 टी। ओ रुको रुको रुको, यहाँ पर रुको नहीं तो गिरोगे। और इसके बाद देखो, ओहो ये देखो जेसीबी और डंपर एक साथ, टी टी। ओ रुको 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 रुको, धक्का मत करो नो, ये तो पूरा गिरा दिया। ये क्या हुआ? अब चलो, ओहो ये अरे टैक्सी मिल गया। चलो टैक्सी, टी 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 टी। अरे ये देखो, ओ नो गियर फेल हो रहा है। ओके ओके, ये देखो, अरे ओहो, अरे एक और सीएनजी मिल गया। चलो सीएनजी से धक्का, ओ नो नो धक्का हो। रुको, यहाँ पर क्या है? ओ सब्सक्राइब करो, यहाँ पर तो कुछ मिल रहा है, बाहर निकालो। ओ वाओ, ऑयल टैंकर है। ओहो बहुत बड़ा ऑयल टैंकर, पंजाब टैंकर है। सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो।